सिंगल डोर का फ्रिज है दोस्तों। इसमें दिक्कत ये आ रहा है कि इसका कंप्रेसर नहीं चल रहा, ठीक है, और इसके कंप्रेसर के पास वोल्टेज सही से नहीं आ रहा है दोस्तों, ठीक है। आप लोग वीडियो देख लो, वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना फ्यूचर में रिपेयरिंग करते समय आप लोग समझ में नहीं आएगा कि दिक्कत क्या हो रहा है कि कंप्रेसर के पास वोल्टेज नहीं आ रहा है, ठीक है। क्योंकि इसका जो सर्किट बोर्ड है वहाँ पे 220 वोल्टेज आ रहा है, समझ गए दोस्तों। इसमें क्या दिक्कत है मैं आप सबको बताने वाला। आप लोग वीडियो को लाइक सब्सक्राइब फॉलो शेयर करिए, आप लोग सपोर्ट करिए दोस्तों, ठीक है। इसका जो दोस्तों थर्मोस्टेट खराब हो जाता है ना, तो थर्मोस्टेट से ना कंप्रेसर के पास जो फेस होता है ना वो सप्लाई नहीं कर पाता है, ठीक है। इस वजह से ये दिक्कत आता है। तो आप लोग क्या करोगे, थर्मोस्टेट में जो दो तार होता है उसको निकाल के आपस में जोड़ दीजिए, क्योंकि थर्मोस्टेट में फेस इन होता है और फेस आउट होता है, तो दोनों को आपस में जोड़ोगे कोई दिक्कत नहीं होगा। जोड़ने के बाद फ्रिज को ऑन करिए, फ्रिज चल जाएगा दोस्तों, ठीक है। और बाद में आप लोग क्या करोगे, फ्रिज चल जाए तो उसका थर्मोस्टेट बदल दो। बाकी आप लोग को क्या कहना है जरूर बताइए। थैंक यू सो मच आप सभी का वीडियो देखने के लिए।